السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا سامعین کرام بزرگوں دوستوں ساتھیوں خواتین اسلام اور پیارے بچوں میں نے سورہ نحل سورہ نمبر 16 کی آیت نمبر 80 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے اس مناسبت سے آج میرا عنوان ہے جنتی گھر آج گھر کی اہمیت کیا ہے لاک ڈاؤن نے ہم لوگوں کو اور زیادہ سمجھا دیا ہے جو لوگ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں انہیں اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اپنے گھر کی اہمیت کیا ہے کئی سال کرائے کے مکان میں رہنے کے بعد اچھا خاصا تجربہ ہو گیا کیونکہ مہینہ پورا نہیں ہوا کہ سامنے والا آ کے کھڑا ہو گیا پیسہ لائیے میرے بھائیو گھر اللہ کی طرف سے بڑی نعمت ہے آدمی تھکا مادہ رہے پریشان رہے سفر کر کے آئے اگر نیچے بھی لیٹ جائے اپنے گھر میں اس سکون کا کیا کہنا اس لیے اللہ نے کیا کہا واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا ہم نے تمہارے لیے گھر کو سکون کا ذریعہ بنایا ہے آج کل کچھ لوگ اپنے گھر کو لے کر بہت پریشان ہیں بہترین محل بنا ہوا ہے لیکن سکون ہے ہی نہیں آپ دنیا میں اپنے گھر کو جنت کیسے بنائیں گے مولوی صاحب بتانے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ توفیق دے آمین ایک حدیث میں پڑھنا چاہتا ہوں جس حدیث کے اندر ہے کہ جس کے پاس یہ چار چیزیں ہیں اس سے بڑا خوش نصیب کوئی ہے ہی نہیں ہم اور آپ غور کریں کہ یہ چار چیزیں ہمارے پاس ہے صحیح الجامع حدیث نمبر 887 اربع من السعادہ بڑا خوش نصیب ہے وہ بڑا اچھا ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرے کون جس کے پاس المرأۃ الصالحہ نیک بیوی ہے اللہ والی جس کے پاس ہے اب اللہ والی کا مطلب کیا ایک تو اللہ والی ایک حلہ والی ایک نلہ والی یہ تین جملے ہیں مولوی صاحب اس کی تشریح کریں گے اللہ والی مطلب بڑی نمازی ہے پردے کی پابند ہے یہ الگ بات ہے کہ ذرا غصے والی بھی ہے لیکن اللہ والی ہے نا بھائی نماز کی پابند ہے قرآن کی تلاوت کر رہی ہے آپ اس کے علاوہ کیا چاہیے تو کچھ دوسری چیزیں برداشت کرنی ہے کہ نہیں کرنی ہے نیک بیوی جس کو مل جائے نمبر دو والمسکن الواسع لمبا چوڑا جس کا گھر ہو مہمان خانہ بھی ہے گاڑی رکھنے کی جگہ بھی ہے بچے لوگوں کے لیے الگ الگ رومز بھی ہیں کتنے کے پاس وہ بھی نہیں ہے بڑا خوش نصیب ہے وہ محل ہے جس کے پاس میرے بھائیو اللہ کا شکر ادا کرنا نمبر تین والجار الصالح جس کا پڑوسی بھی اچھا ہو اب یہاں رکیے گا پڑوسی اچھا ہو آج کل ہمارے اور آپ کے بڑے مسائل ہیں اگر ہمارے گھر کا کچرا پڑوسی کے دروازے پر نہ ہو اور عائشہ کا جھگڑا حفصہ سے نہ ہو تو ناشتہ ہی ہضم نہ ہو اور کھانا ہی ہضم نہ ہو لوگ بولتے ہیں کہ مولوی صاحب کچھ لوگ بولتے ہیں کہ آپ ہنساتے رہتے ہیں نہ میں ہنساتا ہوں نہ میں پھنساتا ہوں آئینہ دکھاتا ہوں ایک مرتبہ ایک عورت اپنے گھر سے بیلن لے کے نکلی بیلن روٹی بیلتے ہیں نا لے کے نکلی اور دوسرے پڑوسی کے گھر میں گھس گئی تو ان کے شوہر نے کہا کہاں جا رہی ہو کل بھی آپ گئی تھی اور آج بھی آپ جا رہی ہیں تو کہا کل سیمی فائنل تھا آج فائنل ہے اس لیے بیلن لے کے جا رہی ہوں تو یہ پڑوسی کے ساتھ اگر ہمارے تعلقات اچھے نہیں رہیں گے بڑے مسائل ہیں میرے بھائی ہو جس کا بھی اچھا پڑوسی ہے بہت فائدے میں ہے اب آخری چیز والمرکب الہنی جس کے پاس آرام والی سواری ہے یہ آرام والی سواری بائک ہے اللہ کا شکر ادا کریں سائیکل ہے اللہ کا شکر ادا کریں بھائی سائیکل سے اچھی تو بائک ہو گئی اس سے اچھی گاڑی ہو گئی اب کسی کے پاس اے سی والی گاڑی نہیں ہے تو اس سے اچھا ہے نا بھائی جن کے پاس اے سی والی ہے اب اے سی میں بھی خاص خاص جگہ پہ اے سی گرمی نہیں لگنی چاہیے
बेहतरीन है, जब चले तो हिले ही नहीं कि चल रही है, आराम वाली, इससे बड़ा खुशनसीब कौन हो सकता है मेरे भाइयों। इसलिए याद रखिएगा, जन्नती घर, मिसाली घर वो है जिसको अल्लाह ने बड़ा घर नसीब कर दिया है, बड़ा खुशनसीब हो। अब घर जो बनेगा घरवाली से बनेगा, तो मैं एक घरवाली की मिसाल दूंगा, फिर इसी तरह घर वाले की मिसाल दूंगा, और बेटे की मिसाल दूंगा, बेटी की मिसाल दूंगा, बस यही मिसालों के जरिए तो घर तैयार होता है। सही बुखारी किताब बदल खल्क हदीस नंबर 3322, ला तदखुलुल मलाइकतु बैतन फीहि कल्बुन वला सूरतुन, उस घर में फरिश्ते दाखिल ही नहीं होते, नहीं आते हैं, जिस घर में कुत्ता है और जिस घर में पिक्चर है। अब कुत्ता है तो क्या हुआ, आज देख लीजिए वेस्टर्न कंट्रीज में मुसलमान लोगों के यहाँ भी कुत्ते हैं, यानी कुत्ते की अहमियत है लेकिन इंसान की अहमियत नहीं है। कुत्ता अगर एक्सीडेंट होकर मर गया तो उसके पैसे वसूल किए जा रहे हैं, लेकिन इंसान अगर मर गया तो नहीं। और ये कुत्ते को क्यों रखते हैं, मुसलमानों को कुत्ता अपने घर पे नहीं रखना है। हाँ ये अलग बात है, कुछ शिकारी कुत्ता है, खेतीबाड़ी को देखने के लिए है, फिर सिखाया हुआ है, वो एक अलग मसला है, लेकिन घर के अंदर शौक के लिए कुत्ता पालना नहीं है। और जिस घर के अंदर भी कुत्ते हैं वहाँ रहमत के फरिश्ते नहीं आते। नंबर दो, जिस घर में पिक्चर सब लगी हुई है, पिक्चर मतलब बॉलीवुड हॉलीवुड, फिर इसी तरह मेरे बाप दादा ये थे, उसकी फोटो देखिए लोग ऑफिसों में लगा लगा के रखे हुए हैं, घरों में रखा, मेरे बाबा ऐसे थे, मेरे दादा ऐसे थे, मेरे भाइयों बाबा दादा सब अच्छे थे, रहमत के फरिश्ते आपके उस रूम में दाखिल ही नहीं होंगे। अगर रहमत के फरिश्ते को बुलाना चाहते हैं तो जितनी पिक्चरें लगी हुई है सबको निकाल दीजिए। खिलाड़ी का कुछ लोग रखते हैं, क्रिकेटर को लोग बहुत पसंद करते हैं, ये धोनी कट बाल तो वो बाल, तो ये वॉलीबॉल तो ये फुटबॉल, उसके खिलाड़ी से ये बास्केटबॉल, सबका रखते कि नहीं रखते घर में, बड़े बड़े फोटोज लगा के रखे हुए हैं, रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे। पहली फुर्सत में निकाल के भगा दीजिए, हटा दीजिए सबको। एक बड़े क्रिकेटर ने कहा कि जब से मैंने ये हदीस सुनी है मैंने अपने घरों से सबको निकाल के हटा दिया है, क्योंकि रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे तो फिर मसला ही गड़बड़ ना हो जाएगा। फरिश्ते आपके घर में घुसना चाहते हैं और आप उनको भगाना चाहते हैं। जन्नती घर वो है जिसमें रहमत के फरिश्ते आए। जन्नती घर कौन है, सुकून वाला घर कौन सा है, जिस घर से कुरान की आवाज आए। आज हमारे घरों से दो ही आवाज आती है, या टीवी की आवाज आएगी या बीवी की आवाज आएगी, बस तीसरी आवाज बंद है। ला तजलु बुयूतकुम मकाबिर इन शैतान यनफिरु मिनल बैतिल लजी तुक्रौ फीहि सूरतुल बकरा, सही मुस्लिम किताबु सलातिल मुसाफिर हदीस नंबर 870। लोगों अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, उसमें कुरान पढ़ा करो, सूरह बकरा पढ़ने से शैतान भाग जाता है। सल्लू फी बुयूतकुम, अपने घरों में नमाज पढ़ो। कौन सी नमाज, नफली नमाज, सुन्नत, फर्ज तो यहाँ मस्जिद में आके पढ़ना। सही मुस्लिम किताबु सलातिल मुसाफिरिन हदीस में 3 मरतबा सेवन। नमाज पढ़ो, नफली नमाज घर में पढ़िए, आपका घर जन्नत बना रहेगा, सुकून ही सुकून है। अगर घर में म्यूजिक चल रहा है, म्यूजिक है, गाने हैं, तो फरिश्ते आएंगे, रहमत आएगी, रहमत आएगी नहीं। और मोबाइल फोन में हम और आप देखते ही हैं, इसलिए मुली साहब मोबाइल को बाहर निकाल लिए हैं, कान में लगा लगा के हम और आप सुनते हैं, रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे, आपका घर जन्नत बना नहीं रहेगा। अच्छा आप ही बताइए, मरने के बाद जो जन्नत मिलने वाली है वो गाना सुनिएगा। अपने घरों को अगर सुकून वाला बनाना चाहते हैं, गाने को हटा दीजिए, सबको निकाल, कुरान से शांति मिलती है, क्योंकि कुरान पढ़ेंगे तो वहाँ रहमत की बरखा बरसती है, वो घर जन्नती घर है जिस घर में कुरान पढ़ा जाए। हम और आप क्या करते हैं, कुरान पढ़वाते हैं, पढ़ते नहीं हैं। पढ़वाते हैं मतलब हर सुबह हाफिज साहब फिक्स हैं, उनका काम है, रूटीन बना हुआ है, हर दुकान पर फू फू पढ़, अच्छा पढ़ेंगे हाफिज साहब और सवाब मुझको मिल जाएगा, क्या अकल है हमारी, खाऊंगा मैं पेट आपका भर जाएगा, खाना मैं खाऊंगा और पेट आपका भरेगा, भैया पढ़ूंगा मैं और आपकी तरफ ट्रांसफर कैसे हो जाएगा, खुद पढ़िए, दुकान में भी पढ़ना खुद पढ़िए, घर में भी पढ़ना खुद पढ़िए,
तब ना रहमत की बरखा बरसेगी, आपकी दुकान भी जन्नती दुकान हो जाएगी। और आजकल लोगों को दुकान से दिया जा रहा है, वो जानते हैं ना कौन सी चीज दी जा रही है, भैया लेके चले जाओ ऊपर नीचे सब बांध लो, पूरी नेमत तुम्हारे घर पर आएगी। अगर उसके अंदर उतनी ही नेमत है तो वो अपने घर में ना लगा लेगा। लोग अपने घरों से निकलते हैं तो आप देखिएगा गाड़ी के पीछे कितने लोग को आप देखे होंगे जूता लटका लेते हैं ताकि गाड़ी का कोई एक्सीडेंट ना हो, क्योंकि गाड़ी नई नहीं आई है, जूता लगा दिए। मेरा कहना यह है कि ड्राइवर को डबल जूता लगा दीजिए, एक तो गाड़ी की सेफ्टी के लिए हो ही गया, अब दूसरा जो ड्राइवर चला रहा है उसके गले में दो जूता लटका दीजिए ताकि उसकी ड्राइविंग सही रहे। मेरे भाइयों ये सब कुछ नहीं होगा, कुरान शिफा है, शहद में भी शिफा है, तो शहद की जो बॉटल है उसको गले में लटका के घूमिए। अगर कुरान को गले में लटका के घूम रहे हैं तो शहद के अंदर भी शिफा है, उसकी बॉटली भी खरीद लीजिए बॉटल और गले में लटका के घूमते रहिए, शिफा है। मेरे भाई वो पढ़ना पड़ेगा, अमल करना पड़ेगा, तभी ना कुछ फायदा होगा, सिर्फ लटका लेने से फायदा होगा। जन्नती घर बनाना चाहते हैं तब्दीली लानी पड़ेगी, खुद बदलना पड़ेगा तभी हो पाएगा। अब आइए कैसे लोगों ने अपने आप को बदला है तो उसका फायदा। घरवाली जो है उसकी डबल जिम्मेदारी है, औरत की जिम्मेदारी घर के लिए डबल है क्योंकि उसका सवाब भी बहुत ज्यादा है। वलमरअत राइयतुन अला बैत ज़ौजिहा व वलदी, सही बुखारी किताब उन्हें का हदीस नंबर 5200 कि औरत जो है वो अपने शौहर के घर और उसके बाल बच्चों के लिए जिम्मेदार है, अल्लाह ने उनको डबल जिम्मेदारी दी है, इसलिए माँ के पाँव के नीचे जन्नत है और औरत घर की मलिका है, अब्बा जन्नत के दरवाजा है। कितने लोग क्या करते हैं, अम्मा का ख्याल रखते अब्बा को भूल जा रहे हैं, ऐसा नहीं चलेगा भाई। वो घर जन्नती है जहां माँ बाप की इज्जत हो रही है, ओल्ड एज होम में छोड़ के नहीं आते, अब्बा बूढ़े हो गए ओल्ड एज होम में छोड़ दो सरकार के हवाले छोड़ दो, वो घर जन्नती है कि जहन्नमी है, जहन्नमी घर है वो। अम्मा को छोड़ दो जहन्नमी घर है, माँ के पाँव के नीचे जन्नत है, खिदमत करके जन्नत बना लीजिए। और अब्बा जन्नत के दरवाजा हैं, कुछ लोग बोलते हैं अब्बा को नहीं ख्याल करने का, जी नहीं भाई, अब्बा का ख्याल रखना ज़रूरी है क्योंकि जब अब्बा का ख्याल रखेंगे तभी तो जन्नत का दरवाज़ा खुलेगा, वरना खुलेगा ही नहीं, क्योंकि जन्नत के दरवाज़ा अब्बा हैं। और क्या कहा जाए, वो घर जन्नती है, जुमले पर गौर कीजिएगा, वो घर जन्नती है जिस घर में अब्बा को बच्चे लोग अब्बा समझे, बच्चे लोग खुद बाप ना बन जाए। अब इसकी तशरीह करूंगा। वो घर जन्नती है जिस घर में अब्बा को गार्जियन समझा जाए, बच्चे लोग खुद गार्जियन ना बने। मिसाल के तौर पर आदमी हमेशा सीखता है, उसको कुछ नहीं आता, कैसे, छोटा बच्चा रहता है तो माँ बाप बोलते हैं तेरे को कुछ नहीं आता, ए बुद्धू कहेगा, अपने बच्चों को बुद्धू मत बोलिए, शैतान मत बोलिए, बेवकूफ मत बोलिए, उल्टी खोपड़ी का मत बोलिए, प्लीज मत बोलिए। माँ बाप की दुआ भी लगती है, माँ बाप की बददुआ भी लगती है। तो आदमी जब बच्चा रहता तो माँ बाप बोलते अरे तेरे को कुछ नहीं आता, और जब शादी हो जाती तो बीवी बोलती आपको आता क्या है, कहाँ कुछ जानते हैं। और जब बच्चे लोग पैदा हो जाते तो बच्चे लोग बोलते अब्बा की खोपड़ी है ही नहीं। जिस घर के अंदर अब्बा की अहमियत ना हो, गार्जियन की अहमियत ना हो, वो घर जन्नती है कि जहन्नमी है। लेकिन बाप को भी अपनी जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी। बाप हो तो ऐसा, कैसा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जैसा। सूरह साफा सूरह नंबर 37 आयत नंबर 102 या बुनिया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहु का फन्ज़ुर माज़ा तरा, बेटे मैंने ख्वाब में देखा है तुझे ज़बह कर रहा हूँ, बोल बेटा तेरी क्या राय है। कितने माँ बाप ऐसे हैं जो शादी ब्याह के मसले में, किसी और मसले में अपने बच्चों से पूछते नहीं है, हम जहाँ कर दें, ऐसा नहीं चलेगा भाई, थोपने का नहीं मशवरा, बेटी फलां जगह पे आपका रिश्ता हम तय कर रहे हैं, बेटा फलां जगह पे आपका रिश्ता तय कर रहे हैं, बेटा चलो चल के देख लो, बोल बेटा तेरी क्या राय है। जिस घर में ऐसा बाप हो वो घर जन्नती है,
और जिस घर में ऐसा बाप है बोल दिया ना, दोबारा पूछने का नहीं। और जिस घर में ऐसा बाप की जैसे घर के अंदर दाखिल हुआ, बीवी पहली सुई की तरह सीधी हो गई और बच्चे लोग बिल में घुस गए, अब्बा आ गए। अब अब्बा आ गए, अगर हम और आप घर जाते हैं और बच्चे हमसे लिपट जाते हैं तो हम समझ लीजिए जन्नती, जन्नती घर के अब्बा हैं। और अगर हम घर के अंदर गए और बच्चे दुबुक गए, साइलेंट, कहीं थोड़ा खट से कुछ हुआ, ए कौन है, अच्छे अब्बा नहीं है, वो घर तो पूरा पहाड़ बना करके रख दिया है, भाई वो घर कैसा है। अरे भाइयो बोल बेटा तेरी क्या राय है, जब बाप ऐसा होगा तो बेटा कैसा होगा। या बद्दी फल मातुम और सतजुन इंशाअल्लाह मिनस्साबिरीन, अब्बू जान कर गुजरिए इंशाअल्लाह मुझे आप सबर करने वालों में पाएंगे। देखा आपने, जन्नती घर वो है जहां जन्नती घर का सरदार भी जन्नती है, जन्नती घर का बेटा भी जन्नती है। जन्नती घर तो वो है कि जिसकी बेटी शुएब की बेटी है, शुएब नामी नेक आदमी की बेटी है। जन्नती घर अगर बनाना चाहते हैं तो अपनी बेटियों को शुएब अलैहिस्सलाम या शुएब नामी नेक आदमी की बेटी जैसी बेटी बना दीजिए। कुरान ने जो नक्शा खींचा है ना, अल्लाहु अकबर, सूरह कसस सूरह नंबर 28 आयत नंबर 25, 26, 27 वो पढ़िए, 24 पूरा पढ़िए। बस एक जुमला मैं लूंगा उससे, तमशी अलस्तहिया, इस जुमले पर गौर कर लीजिए, खत्म। अगर हम और आप अपने घर को जन्नती बनाना चाहते हैं तो बेटी हमारी शुएब की बेटी जैसी होनी चाहिए, जिसके लिए कुरान ने कहा है तमशी अलस्तहिया, तर्जुमा, शर्माते हुए आई। हम और आप जब लड़की देखने के लिए जाते हैं अपने बेटे के लिए, तो माफ कीजिएगा, अल्लाह की मखलूक में हम और आप कितनी कमी निकालते हैं। उसकी नाक कैसी, इतनी मोटी कैसी लगती है, इतनी मोटी, मेरा बेटा तो लाखों में एक हीरो लगता है। भाइयों, बहुत सारे लड़की देखने वालों ने लड़की को, बेचारी बड़ी दीनदार है, रिजेक्ट कर दिया है, और ऐसे लोग फिर ऐसी जगह पे फंस गए हैं और फंस गए हैं, फिर निकलने का कोई मसला नहीं। अच्छा भाई, गए थे लड़की देखने, बोले हाँ गए तो थे, जमी की नहीं, क्या देखे भाई, शादी से पहले सूरत देखते हैं और शादी के बाद सीरत देखते हैं। तशरीह करने दीजिए, शादी से पहले सूरत देखते हैं, दौलत देखते हैं, माल देखते हैं, और शादी के बाद सीरत देखते हैं। सीरत देखने का मतलब सुबह सबसे पहले उठ जाए, चाय हाजिर कर दे, घर का पूरा काम करे। अरे आपने जब सूरत से शादी की है तो सीरत कहाँ मिलेगी। शादी के बाद अक्सर लोग क्या देखते हैं, नहीं समझे, मेरी उर्दू नहीं आ रही समझ में आप लोगों को, शादी से पहले सूरत देखते हैं और शादी के बाद सीरत देखते हैं। कुरान ने कहीं पर यह जिक्र नहीं किया है सूरत के बारे में, कुरान ने कहीं नहीं कहा नाक ऊंची हो, चेहरा गोल हो, रंग वाइट हो, एकदम खोल के मैं बोलता हूं, कुरान ने भी नक्शा खींच दिया तमशी अलस्तहिया, शर्माते हुए आई। जिस औरत के अंदर शर्म और हया है, उसने बहुत बड़ा जेवर अपने लिए पा लिया है, उससे अच्छी कोई हो ही नहीं सकती मेरे भाइयों। और जिस घर में ऐसी बेटी मौजूद है, उस घर को कौन सा घर कहा जाता है, कौन सा घर है वो, जन्नती घर। बेटी हो तो ऐसी, कैसी बेटी हो तो ऐसी, जिनके यहाँ हिजाब भी है, जिनके यहाँ निकाब भी है। बहन हो तो ऐसी, कैसी उम्मे सुलैम रजी अल्लाह ताला अन्हा जैसी, सुनन नसई किताब उन निकाह, वल्लाही मा मिसलुका या अबा तलहा युरद वलकिन्नक रजुलुन काफिरुन व अना इमरातुन मुस्लिमा, अल्लाहु अकबर, सुनन नसई 3341। अबू तलहा, इस्लाम कबूल नहीं किए हो तुम, मैं मुसलमान औरत हूँ, मेरा निकाह आपसे कैसे हो सकता है, इस्लाम कबूल कर लीजिए वही महर। अबू तलहा रजी अल्लाह अनु हो गए, इस्लाम कबूल कर लिया, उसके बाद निकाह हुआ। मेरा ये कहना, आपका घर जन्नती बनाना है तो आपने खुद जन्नती बनना, आपकी बीवी जन्नती बनना, आपके बेटे जन्नती बने, आपकी बेटी जन्नती बने। जब जन्नती वाला काम होगा तब ना कुछ फ़ायदा होगा। क्या कहा जाए, उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में पढ़ रहा था आज, अपने यहाँ कहीं कहीं पर पर्दा
दिखावटी पर्दा है। कैसे? आजकल अपने यहाँ पर्दा दिखावटी पर्दा है, आजकल अपने यहाँ नमाज की पाबंदी दिखावटी पाबंदी है। कहीं कहीं की बात कर रहा हूं, अब्बा अगर मौजूद है तो सब लोग नमाज पढ़ रहे हैं, पर्दे में भी है, अब्बा जहां गायब नमाज गायब। इसका मतलब अल्लाह के डर से नहीं हो रहा है। ऐसी औरतों को मैं जानता हूं जो अपने घर से बुरके में निकली है और वो ऊंचे घराने की मानी जाती है, ट्रेन में जब सफर करती है तो पूरा बुरका निकाल देती है, दोबारा जब अपने गांव आती है तो लंबा घूंघट तान देती है, फलाने की बीवी है। अरे ये कैसा निकाब है, ये कैसा हिजाब है? वत्तकीन अल्लाह कहाँ है? अल्लाह से डरती रहो, सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 55, अल्लाह से डरती रहो। तो अल्लाह से डर वाला जो पर्दा होगा वो पर्दा हर जगह होगा, चाहे शौहर देखे, बेटा देखे, भाई देखे, हर जगह होगा, या ना देखे हर जगह होगा, नमाज के लिए कोई उठाए ना उठाए हर जगह होगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ बूढ़ी हो जाएंगी तभी नमाज पढ़ना, जवानी में नमाज नहीं है। उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, अल्लाह अकबर, सही बुखारी किताब तफसीर हदीस नंबर 4750। ये हदीस शायद मैं पहली मरतबा बता रहा हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है पहली मरतबा, अल्लाह अकबर। मैंने भी जब चेक किया तो लगा अरे ऐसा ही भी है क्या? जी हाँ। फखमर तो वज ही बेजिल बाबिन, एकदम कट टू कट लिखा हुआ है। तर्जुमा क्या? उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा एक गजबे में पीछे रह गई, वो हार ढूंढ रही थी गजबत रका के अंदर, रका के अंदर। तो उसके बाद क्या हुआ, एक सहाबी थे सफवान बिन मुअत्तल रजी अल्लाह ताला, उनका काम ये था कि जो चीज छूट जाए उसको लेकर आना है। उसी मुनासिबत से अब्दुल्ला बिन उबई बिन सुलूल मुनाफिक ने इल्जाम लगा दिया था कि ये पीछे क्यों रह गई। तो जब पीछे रह गई तो हार ढूंढने निकली तो लोग ले गए उनकी ऊँटनी को, देखे भी नहीं, चेक नहीं किए, लेकिन वो ऊँटनी जहां बैठी थी वहीं पर हार गिरा हुआ था उनका, मिल गया। तब ऊँटनी तो चली गई, लोग सब चले गए, वो वहीं पर रही। सफवान बिन मुअत्तल रजी अल्लाह ताला अन्हु जब चेक करते हुए आए तो कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ऐसा पढ़ा। ऐसा नहीं कि सिर्फ इन्ना लिल्लाह मुर्दे के वक्त पढ़ते हैं, जब कोई परेशानी चीज हो जाए उसे वो भी पढ़ने का है। वो खुद कहती है कि जब मैंने सफवान बिन मुअत्तल को देखा तो अपने चेहरे को घूंघट से छुपा लिया। अब ऐसा बताइए, जब चेहरे को छुपा लिया, पूरा कट टू कट बुखारी शरीफ की हदीस है, तो चेहरे को खोल के दिखाना, अब आगे मौली साहब क्या कहेंगे? ये तो उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की हालत है जिंदा आदमी के लिए, मुर्दा आदमी से भी वो पर्दा करती थी, अल्लाह अकबर। अब आप लोग बोलेंगे कि मौली साहब ये कौन सी हदीस आप सुनाते हैं, कहां से ला रहे? मुर्दा से भी पर्दा वो करती थी। कैसे? मुसनद अहमद जिल नंबर 6 सफा नंबर 202 हदीस नंबर 25660। فوالله ما دخلت الا وانا مشدوده علي ثيابي حياء من عمر، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کے گھر میں دفن کر دیے گئے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں دفن ہے۔ لوگوں کو غلط فہمی ہو گئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ مسجد نبی میں دفن ہے، ایسا نہیں ہے بھائی، وہ تو اپنے گھر میں دفن ہے، یہ الگ بات ہے کہ بعد کے بادشاہ نے اس کو ملا دیا ہے۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے تو ابا سے تو پردے کا چھوٹ ہے، لیکن جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دفن ہوئے، یہ جب اپنے گھر میں جاتی تھی تو اپنے چہرے کو پورا پردہ کر لیتی تھی۔ کیوں؟ حیاء من عمر، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حیاء کرتے۔ بھلا بتائیے ایسی عورت کوئی ہے ابھی دنیا میں؟ آج عمل ہو سکتا کہ نہیں ہو سکتا؟ عمل کریں گے تو، لیکن اللہ علی بنیں گے تب نا۔ حاجرہ نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری کتاب و حدیث الانبیاء حدیث نمبر 3364، اذن لا یزیعنا، تب تو اللہ ہم کو برباد نہیں کرے گا۔ اللہ والی، جس گھر کے اندر اللہ والی ہے وہ گھر جنتی گھر بنا ہوا ہے۔ عشاء کے بعد فوراً سو جائیے، جنتی گھر وہ ہے کہ وہ لوگ جلدی سو جاتے ہیں، مغرب کے بعد ہی کھا لیجیے۔ اب اگر کچھ بات کروں گا تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ مسلمانوں کے یہاں رات تو 12 بجے شروع ہوتی ہے اور صبح ان کی دن کے 12 بجے ہے، تو برکت کہاں سے آئے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں کیا کرتے؟ عشاء سے پہلے سونا منع اور عشاء کے بعد بات منع۔ ہاں ٹھیک ہے، کام کی بات کر سکتے، کام کی بات، جب سے یہ موبائل آ گیا ہے چھوٹے بچے کے ہاتھ میں دے دیجئے تو رونا بند،
बड़े बच्चे के हाथ में दे दीजिए तो रात भर सोना बंद। गलत बोला? अब बोले मौली साहब आप हंसाते। छोटे बच्चे के हाथ में दे दीजिए तो रोना बंद, बड़े के हाथ में दे दीजिए तो सोना बंद। अल्लाह की कसम कुरान से अगर हम और आप मोबाइल की तरह चिपक जाए दुनिया ही में मसला हल हो जाए हमारे, है कि नहीं है मेरे भाइयों? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आए सही बुखारी किताब मुवाक़िती सलाह हदीस नंबर 568 कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकरहु नौम क़ब्ल अल इशा वल हदीस बादहा, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा से पहले सोना और इशा के बाद बात करने से बिल्कुल ख़त्म नापसंद करते थे। मेरे भाइयों प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, आपकी सेहत भी सही रहेगी, देखिए आपकी ज़िंदगी में इनकलाब आ जाएगा। क्योंकि रात को अल्लाह ने नींद के लिए बनाया है, दिन में आप रिलैक्स सो लीजिए लेकिन नींद पूरी नहीं होती। प्रैक्टिस करके देखिए, एक दो दिन परेशानी होगी, और अगर आप टाइम टेबल सेट कर लेंगे और फजर के बाद दुकान खोल देंगे एक दो महीने के बाद मुझे फ़ोन कीजिएगा। अब रात में जल्दी सोने का, फजर के बाद काम पे लग जाने का, आप एक दो महीने में मुझे बताएंगे कि मौली साहब मैंने हदीस पर अमल शुरू कर दिया और बरकत बरसना शुरू हो गई, ये हदीस पढ़ के मैं आपसे रुखसत हो जाऊँ। गारंटी है, गारंटी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद गारंटी से कम क्या है। सुनन अबी दाऊद किताबुल जियाद हदीस नंबर 2606 अल्लाहुम्मा बारिक ले उम्मती फी बुकूरिहा, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत के सुबह के वक्त में बरकत अता फरमा। तो हमारा क्या बोलते हैं मौली साहब सुबह के वक्त बरकत तो है, मीठी जो नींद आती है, हमारा प्रैक्टिस नहीं कर सकते है मुश्किल, लेकिन आपके लिए बड़ा फायदा है। क्योंकि यह हदीस जो सुनाने जा रहा हूं, सख्र कहते हैं जब से मैंने यह हदीस सुनी है सुबह सुबह मैं तिजारत के लिए चला जाता हूं, और वो खुद कहते हैं सख्र कि मैं सबसे बड़ा मालदार हो गया। एक जगह मैंने यह हदीस सुनाई तो एक आदमी ने हाथ उठाया और कहा मौली साहब कल से मैं इस हदीस पर अमल करूंगा। मैं बोला कि दो महीने के बाद रिजल्ट बताइएगा कि आप भी सख्र की तरह कुछ हुए कि नहीं हुए। उतना यकीन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? जिस घर के अंदर रात लेट सोया जा रहा है, याद रखिएगा मेरे भाइयों सुकून ही खत्म है। इसलिए अपने घर को जन्नती घर बनाइए। ये चंद बातें मैंने आपके सामने रखी। अल्लाह हम सब के मिलने जुलने बैठने को कबूल फरमा ले। अल्लाह हम सब परेशान हैं हमारी परेशानी को दूर कर दे। जो कर्ज में डूबे हैं अल्लाह उनके लिए रास्ता निकाल दे। जिन लोगों ने ये मजलिस सजाई है अल्लाह उनके मीज़ान हसनात में जगह दे दे। अल्लाह हम सबको एक बना दे, नेक बना दे। एक चीज़ और रह गई थी कि अपने बच्चों को हलाल खिलाइए, हलाल खिलाइएगा तो फ़ायदा रहेगा। एक हदीस पढ़ कर रुखसत हूँगा। सही बुखारी किताब उज़्ज़का हदीस नंबर 1491 हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सदके का माल खा लिया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किह किह अल्लाह तुबा रे ये क्या खा रहे हो? अमाशा तन्नल्लाना कुल सदका, तुम जानते हो कि हम लोग सदके का माल नहीं खाते। तो अपने बच्चे के मुँह में हलाल डालिए, फ़ायदा रहेगा। अगर हराम का डालते रहिएगा गिज़ा हराम की जाएगी तो मसला गड़बड़ हो जाएगा, फिर वो हिम्मत से बात नहीं कर सकेगा, उसकी दुआ कबूल नहीं होगी, परेशानी बढ़ जाएगी। ये चंद बातें हैं। अल्लाह कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।